महिंद्रा ट्रैक्टर भारत के लोकप्रिय ट्रैक्टर ब्रांड्स में से एक है। इसके इतने सारे मॉडल्स बाजार में मौजूद हैं कि आप समझ नहीं पाएंगे कि कौन सा मॉडल आपके लिए फायदेमंद होगा। तो आपकी इस उलझन को दूर करने के लिए हम लाए हैं आपके लिए ये वीडियो, जिसमें हम आपको महिंद्रा के 5 ट्रैक्टर ब्रांड्स और उनके इस्तेमाल के बारे में बताएंगे, जिसके बाद आप अपने पसंद के ट्रैक्टर का चुनाव आसानी से कर सकेंगे। हम सबसे पहले शुरुआत कर रहे हैं महिंद्रा युवराज 215 NXT से, जो अपने किफायती दाम के लिए लोगों में काफी पसंद किया जाता है। महिंद्रा युवराज 215 NXT एक कॉम्पैक्ट ट्रैक्टर है जो अपने ठोस स्टाइल और प्रदर्शन के लिए जाना जाता है। यह ट्रैक्टर अत्यंत ईंधन कुशल है और आप इसमें स्टाइल और इनोवेशन का एक अनोखा मेल देख सकते हैं। इसमें 864 सीसी का इंजन है और 15 HP की इंजन क्षमता वाले 2 सिलेंडर हैं। इसके अलावा इसमें 6 फॉरवर्ड और 3 रिवर्स गियर हैं, जिससे आप काफी आसानी से एक्सेस और ऑपरेट कर सकते हैं। आप इस ट्रैक्टर का उपयोग बड़े पैमाने पर रोटावेशन, खेती, बुआई, थ्रेशिंग, छिड़काव, संचलन के साथ साथ धुलाई कार्यों के लिए भी कर सकते हैं। यह बाग की खेती, कपास, गन्ना, मक्का और सोयाबीन की खेती के लिए भी उपयुक्त है। जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया था, ये ट्रैक्टर बेहद किफायती है और इसकी कीमत 2.56 लाख रुपए से 2.79 लाख रुपए के बीच है। इस सूची में दूसरा नाम है महिंद्रा 275 2XP प्लस ट्रैक्टर, जो बेहद शक्तिशाली होने के साथ अपनी श्रेणी में सबसे कम ईंधन की खपत के लिए भी प्रसिद्ध है। अपने शक्तिशाली ELSTU इंजन, उच्च अधिकतम टोक और उत्कृष्ट बैकअप टोक के कारण यह ट्रैक्टर आपको सभी कृषि उपकरणों के साथ एक बेजोड़ प्रदर्शन देता है। अगर आपको अपने खेत में कोई कठिन या चुनौतीपूर्ण कार्य करना पड़ता है तो यह ट्रैक्टर आपके लिए बनाया गया है। इसमें 2048 सीसी इंजन के साथ 39 हॉर्स पावर है, जो 2100 का ERPM उत्पन्न करता है। इसके 3 सिलेंडर इसे बाकी ट्रैक्टर्स की तुलना में एक बेहतरीन विकल्प बनाते हैं। इंजन को ठीक से संचालित करने के लिए ट्रैक्टर में गणनात्मक गति के साथ 8 फॉरवर्ड और 2 रिवर्स गियर मौजूद है। इसके तेल में डूबे हुए ब्रेक ट्रैक्टर को जल्दी रुकने में मदद करता है। इसमें ब्रेक के साथ 3260 AMA का टर्निंग रेडियस भी मौजूद है। अगर आपको लगता है कि ये ट्रैक्टर आपकी सभी जरूरतों को पूरा कर सकेगा, तो आपको बता दें कि इस ट्रैक्टर की कीमत 5.40 से 5.60 लाख रुपए तक है। इस सूची में तीसरा ट्रैक्टर भारत में सबसे अधिक मांग वाला मिनी ट्रैक्टर है। हम बात कर रहे हैं महिंद्रा जीवो 245D मिनी ट्रैक्टर के बारे में, जो 24 HP की रेंज में आता है। यह ट्रैक्टर 2 सिलेंडर से लैस है और इसका 1366 सीसी इंजन 2300 ERPM उत्पन्न करता है। यह ट्रैक्टर कृषि और खेती के साथ बाग लगाने में भी उपयुक्त है। इसकी इंजन क्षमता आपको क्षेत्र में कुशल माइलेज देती है। इसमें 8 फॉरवर्ड प्लस 4 रिवर्स गियर के साथ एक मजबूत गियर बॉक्स भी मौजूद है। महिंद्रा जीवो 245DI की कीमत भारत में 3.80 से 4.07 लाख तक है। यह कृषि और व्यावसायिक उपयोग के लिए भी सबसे अच्छा और भरोसेमंद ट्रैक्टर माना जाता है। महिंद्रा का ये ट्रैक्टर अपनी श्रेणी में सबसे कम ईंधन खपत करता है और बेहद शक्तिशाली भी माना जाता है। महिंद्रा 575 DIXP प्लस ट्रैक्टर अपने शक्तिशाली ELSDI इंजन, उच्च अधिकतम टोक और उत्कृष्ट बैकअप टोक के कारण कृषि उपकरणों के साथ एक बेजोड़ प्रदर्शन देता है। यह 2979 सीसी और 2100 ERPM की अच्छी इंजन क्षमता के साथ आता है, जो इसमें मौजूद 4 सिलेंडरों द्वारा उत्पन्न होता है और इसमें 47 HP की PTO हॉर्स पावर होती है। इसमें 65 लीटर ईंधन टैंक क्षमता के साथ 1500 किलोग्राम की हाइड्रोलिक उठाने की क्षमता है। किफायती माइलेज के कारण यह कम ईंधन की खपत करता है। मार्केट में इसकी कीमत 6.70 से 7.10 लाख है। इस ट्रैक्टर मॉडल का उपयोग आप गेहूं, चावल और गन्ने की खेती में कर सकते हैं। इसके मल्टी डिस्क तेल में डूबे हुए ब्रेक्स बहुत अच्छा ब्रेकिंग प्रदर्शन करते हैं। इस सूची का आखिरी ट्रैक्टर अर्जुन नोवा 605 DI है, जो तकनीकी रूप से प्रगतिशील है और 40 कृषि अनुप्रयोगों को संभाल सकता है, जिसमें पोखर, कटाई और धुलाई शामिल हैं। यह 2200 किलोग्राम की लिफ्ट क्षमता से प्रस्तुत है और यह 400 घंटे के अंतराल के लिए सबसे लंबी सेवा प्रदान करता है।
यह सभी मिट्टी की स्थितियों में न्यूनतम आरपीएम ड्रॉप के साथ समान शक्ति प्रदान कर सकता है। इसमें 3531 सीसी की इंजन क्षमता है और इसके 4 सिलेंडर 2100 ईआरपीएम उत्पन्न करने में मदद करते हैं। इसमें 5 फॉरवर्ड और 3 रिवर्स गियर हैं, जो इसे उपयोग में अधिक आसान और कुशल बनाता है। ट्रैक्टर का ईंधन टैंक दक्षता और क्षमता में 66 लीटर है और लंबे समय तक चल सकता है। इसकी 2200 किलोग्राम हाइड्रोलिक उठाने की क्षमता इसे कई खेती और धुलाई कार्यों के लिए उपयुक्त बनाती है। इस ट्रैक्टर की कीमत 6.5 से 8 लाख है। अधिक जानकारी के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट tractornews.in और कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं कि आप किस तरह की वीडियो देखना पसंद करेंगे। धन्यवाद।